ये वही चार्जर है जिसे हमने पिछली वीडियो में दिखाया था और आज हम इसे सही करेंगे। इसे हम खोलते हैं, तो जब हम इसे खोलते हैं तो इसको बाहर निकालते हैं तो इससे बहुत सारे पुर्जे बाहर निकाल रहे थे। तो मैं तभी अपना सिर पकड़ के बैठ जाता हूँ। तो टेंशन की क्या बात, हम अभी इसे सही करते हैं। तो हम इसको सही करने में लग जाते हैं और इसका पहले ये काविया जोड़ेंगे और फिर इसे दोनों पॉइंट लगा कर हम इसे सोल्डिंग के बाद से जोड़ देंगे। अब हम इसे सोल्डिंग करते हैं वक्त तब तक आप वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को पूरा देखना। अब इसकी सोल्डरिंग पूरी हो गई है और इसके हम वापस जोड़ते हैं। तो इसको हम फिनिशिंग करने लगे हैं, तो इसको अंदर पहले डालते हैं फिर ऊपर से